क्या तुम्हें पता है, इस धरती में ऐसे बहुत से मिस्टीरियस साउंड्स रिकॉर्ड हुआ है जिनका अभी तक कोई क्लियर सोर्स नहीं मिला है। साइंटिस्ट ने समुंदर और एटमॉस्फेयर में कुछ अजीब साउंड्स डिटेक्ट किया है जो नॉर्मल साउंड से बिल्कुल मैच नहीं करता। जैसे ब्लूप नाम का एक साउंड है, ये इतना पावरफुल था कि थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स दूर तक रिकॉर्ड हुए, लेकिन उस वक्त भी उसका कोई क्लियर सोर्स नहीं मिला। बाद में कुछ साइंटिस्ट ने कहा कि ये आइस मूवमेंट या नेचुरल एक्टिविटी हो सकता है, लेकिन एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन हर केस में क्लियर नहीं है। मतलब इस धरती में ऐसे बहुत से फिनोमेना है जो अभी तक सही से एक्सप्लेन नहीं हुए। तो तुम्हें क्या लगता है, क्या ये एक नेचुरल साउंड था या कुछ और जो हमारी सोच से बाहर है? तो अपना ओपिनियन कमेंट में ज़रूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करके रखना।